एक रिपोर्ट के अनुसार कश्मीर घाटी में होकरसर वेटलैंड में पर्याप्त बारिश न होने के कारण प्रवासी पक्षियों की आबादी में गिरावट देखी गई है। होकरसर वेटलैंड एक रामसर स्थल है। इसका आकार वर्तमान में लगभग 13.75 वर्ग किलोमीटर है, जो वर्ष 1969 में 18.13 वर्ग किलोमीटर था। इसे क्वीन वेटलैंड ऑफ कश्मीर, कश्मीर का अंतर्राष्ट्रीय पक्षी हवाई अड्डा और होकरा के नाम से भी जाना जाता है। ये कश्मीर का एकमात्र ऐसा स्थल है जहाँ रेडवेट के अवशेष बचे हैं। इसके अलावा यह लार्ज इग्रेट, ग्रेट क्रेस्टेड ग्रेव, लिटिल कॉर्मोरेंट, कॉमन सेल्डक, टफ्टेड डक, व्हाइट आइड पोचर जैसे अन्य दुर्लभ 68 जल पक्षी प्रजातियों का आवास भी है। वेटलैंड वह स्थान है जहां भूमि मौसमी या स्थायी रूप से खारे, ताजे या इनके बीच के किसी भी जल से ढकी होती है।